क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग सोते वक्त खर्राटे क्यों लेते हैं? चलिए जानते हैं। खर्राटे तब होते हैं जब आपकी नाक और गले से हवा का रास्ता थोड़ा रुक जाता है, जिससे गले की नसें कंपन करती हैं। इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे सर्दी, जुकाम, एलर्जी या पीठ के बल सोना। ये सब आपकी नाक और गले के रास्ते को बंद कर सकते हैं, जिससे हवा को निकलने में परेशानी होती है। कुछ आसान बदलाव खर्राटों को कम कर सकते हैं। कोशिश करें और पीठ के बजाय अपनी तरफ सोएं। पानी पीते रहें और सोने से पहले शराब का सेवन ना करें। नाक, गला और कान से जुड़ी किसी भी समस्या के इलाज या अधिक जानकारी के लिए श्री बालाजी नर्सिंग होम विजिट करें और हमारे सोशल मीडिया पेजेस को फॉलो करें।